যদি আমাদের এই সক্ষমতা থাকে তাহলে মিয়ানমার কখনো এই মিসাইল ফায়ার করার আগে দ্বিতীয়বার ভাবতে বাধ্য হবে, কেননা তখন বাংলাদেশ হামলার শিকার হলে মিয়ানমার নিজেও রক্ষা পাবে না। अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक अगेन टू आवर चैनल पाकिस्तानी बांग्ला रिएक्शन। सो गाइस, माय नेम इज हसन नासर। अपनारा कैमन आचिन अम्मी भालो आची अल्हम्दुलिल्लाह। सो गाइस, रमज़ान मुबारक हो, पहला रोज़ा है और आप लोगों ने भी उम्मीद है कि रोज़ा रखा होगा। जिन जिन ने रोज़ा रखा है तो कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और इसकी अलग ही वाइब होती है रमज़ान की, तो काफ़ी मज़ा भी आ रहा है और काफ़ी एक मतलब पीसफुल इन्वायरमेंट होता है, शैतान वगैरह को बंद कर दिया जाता है। तो जितनी मतलब नेकियाँ कमा सकते हैं, इस नेकियाँ इकट्ठी कर सकते हैं इस मंथ के अंदर, आप इकट्ठी करें। तो गाइस, आज की वीडियो का टाइटल जो है वो बहुत ज़्यादा जो है ख़तरनाक होने वाला है, बिकॉज म्यांमार ने ऐलान किया है कि वो एक ऐसा मिज़ाइल बना रहा है नॉर्थ कोरिया के साथ जो कि एक डेडली मिज़ाइल कंसिडर किया जाएगा, और वो उसका इस्तेमाल, वो यानी म्यांमार उसका इस्तेमाल बांग्लादेश के अगेंस्ट फाइट करके करेगी। तो ये काफ़ी मुझे झटके वाली न्यूज़ मिली है। पहले वीडियो को गाइस देख लेते हैं, फिर उसके बाद डिस्कशन करते हैं, इस पर डिटेल हम देते हैं कि क्या हुआ, कैसे हुआ और क्यों हुआ है। ठीक है, वीडियो को स्टार्ट करते हैं हमेशा काउंटिंग के साथ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, 3 2 1 एंड स्टार्ट। আসসালামু আলাইকুম প্রিয় দর্শক, আমাদের ভিডিওতে যুক্ত হওয়ার জন্য অসংখ্য ধন্যবাদ। ব্যালিস্টিক মিসাইল তৈরি করছে মিয়ানমার, আর এতে নতুন করে কৌশলগত চাপে পড়বে বাংলাদেশ। এশিয়া টাইমসের একটি প্রতিবেদনে প্রকাশ করা হয়েছে, যেখানে উল্লেখ করা হয়েছে উত্তর কোরিয়ার সার্বিক তত্ত্বাবধানে ব্যালিস্টিক মিসাইল তৈরির কাজ এগিয়ে নিচ্ছে মিয়ানমার, যার রেঞ্জ হবে 700 কিলোমিটার। মিয়ানমার এই মুহূর্তে 3টি মিসাইল তৈরির পর্যায়ে রয়েছে, যেগুলোর নাম সম্ভবত N5, CK-20, CK-21 এবং এর মাঝে CK-21 এর রেঞ্জ 700 কিলোমিটার। এটির ডিজাইন রাশিয়ার তৈরি R-21 এর অনুরূপ, যা সাবমেরিন থেকে ফায়ার করা হয়। উত্তর কোরিয়ার R-21 এর ডিজাইন ব্যবহার করে তৈরি করেছে রডং-1। উত্তর কোরিয়ার রডং-1 মিসাইলটির ডিজাইন এবং সার্বিক প্রযুক্তি পাচ্ছে মিয়ানমার। ভঙ্গুর অর্থনৈতিক অবস্থা বিদ্যমান থাকলেও মিয়ানমার একের পর এক সামরিক উচ্চাকাঙ্ক্ষী পদক্ষেপ গ্রহণ করেই যাচ্ছে। নতুন 37 ফাইটার ক্রয়, বহরে থাকা 30টি এর মতো মিগ-29কে রাশিয়ার সহায়তায় মিয়ানমারে আপগ্রেড করার কাজ চলমান রেখেছে, যার ফলে এই ফাইটার ফ্লিটের জন্য কৌশলগত চাপে রয়েছে বাংলাদেশ। এবার তাদের এই কৌশলে নতুন করে যুক্ত হতে চলেছে ব্যালিস্টিক মিসাইল। দীর্ঘ বেশ কয়েক বছর যাবৎ তারা উত্তর কোরিয়ার ইঞ্জিনিয়ারদের সার্বিক সাহায্য নিয়ে এই কাজ করে যাচ্ছে, যেখানে নিঃসন্দেহে চীনের সহযোগিতার সম্মতিও রয়েছে। মিয়ানমার বরাবরই বাংলাদেশকে কেন্দ্র করেই তাদের সামরিক সক্ষমতা বৃদ্ধি করে থাকে। মূলত বাংলাদেশের সামরিক বাহিনীর আধুনিকায়নে ধীরগতির সুযোগ নিচ্ছে তারা। রোহিঙ্গাদের ফিরিয়ে নিতে চুক্তি করলেও বিভিন্ন তালবাহানা করে যাচ্ছে তারা। এর মাঝে মিয়ানমার ইতিপূর্বে যুদ্ধের উস্কানি দিয়েছে বাংলাদেশকে, ওই সময়ে জবাব দেয়নি বিধায় এখনও যুদ্ধ হয়নি। মিয়ানমার মূলত সামরিক বাহিনীর আধুনিকায়ন চালাচ্ছে পশ্চিমা অবরোধ মোকাবেলা করে সামরিক সরকারকে টিকিয়ে রাখা এবং বাংলাদেশের ওপর কৌশলগতভাবে চাপ করা, যাতে রোহিঙ্গাদের ফেরত নিতে না হয় এর অংশ হিসেবে। মিয়ানমার সামরিক শক্তির মাধ্যমে বাংলাদেশকে চাপে রাখতে চায়, যাতে রোহিঙ্গা সমস্যা বাংলাদেশ সরাসরি কোনো জবাব না দিতে পারে। বাংলাদেশের এই মুহূর্তে আধুনিক কোনো এয়ার ডিফেন্স নেই, যা একটি স্বাধীন দেশ হিসেবে ভয়াবহ দুর্বলতা। আমরা অনেকেই হয়তো জানি ব্যালিস্টিক মিসাইলগুলোকে প্রতিহত করতে সাধারণত এয়ার ডিফেন্স ব্যর্থ। এক্ষেত্রে বিভিন্ন দেশ নিজেদের সুরক্ষার কথা মাথায় রেখেই ব্যালিস্টিক মিসাইল প্রতিরোধী এয়ার ডিফেন্স গড়ে তুলেছে, কিন্তু আমাদের পক্ষে এখনই এই সিস্টেম যুক্ত করা সম্ভব নয়। মিয়ানমার যদি এই মিসাইল নির্মাণে সফলতা লাভ করে এবং বাংলাদেশে কয়েকটি মিসাইল ফায়ার করা হয়, তাহলে মাঝারি রেঞ্জের এয়ার ডিফেন্স থাকলেও শতভাগ প্রতিরোধ সম্ভব হবে না। যদি কয়েকটি মিসাইল ফায়ার করা হয়, তাহলে অন্তত একটি বা দুটি মিসাইল অন্তত টার্গেটে হিট করবেই। সুতরাং এক্ষেত্রে বাংলাদেশের করণীয় কি? এই মুহূর্তে এসব হুমকি মোকাবেলায় বাংলাদেশের প্রথমেই প্রয়োজন লেয়ার বা স্তরভিত্তিক নিরাপত্তা। এর ফলে হিট করার পূর্বেই, মিসাইল হিট করার পূর্বেই ধ্বংস করার সক্ষমতা অনেকাংশে বৃদ্ধি পাবে। মিয়ানমারের এই মিসাইলের আওতায় পড়ে বাংলাদেশ। বাংলাদেশ 300 কিলোমিটার রেঞ্জের ব্যালিস্টিক মিসাইল প্রয়োগ করবে, কিন্তু এটি আমাদের জন্য যথেষ্ট নয়। মিয়ানমারের এই চাপ মোকাবেলা করতেই আমাদের নতুন পদক্ষেপ গ্রহণ করতে হবে। আমাদের মিয়ানমারের সর্বত্র হামলার সক্ষমতা ব্যালিস্টিক মিসাইলের দিকে নজর দিতে হবে।
300 কিলোমিটারের অধিক রেঞ্জের মিসাইল ক্রয় সম্ভব না হওয়ায় এক্ষেত্রে কোনো দেশের সাথে যৌথভাবে তৈরি করা যেতে পারে। এক্ষেত্রে আমাদের এই লক্ষ্য পূরণে সবচেয়ে বেশি সম্ভাবনার দেশ হচ্ছে চীন। যদি আমাদের এই সক্ষমতা থাকে তাহলে মিয়ানমার কখনো এই মিসাইল ফায়ার করার আগে দ্বিতীয়বার ভাবতে বাধ্য হবে, কেননা তখন বাংলাদেশ হামলার শিকার হলে মিয়ানমার নিজেও রক্ষা পাবে না। सो गाइज आप लोगों ने देखा यार इस वीडियो के अंदर के म्यांमार कैसे कैसे चालें चल रहा है बांग्लादेश के खिलाफ। आपको पता होगा कि म्यांमार के अंदर भी एक क्राइसिस चल रहा है, इकॉनमी उनकी भी इकॉनमी का सत्यानाश हो चुका है और उनका सारा का सारा फोकस इस टाइम मिलिट्री पर है। जैसे नॉर्थ कोरिया का सारा फोकस मिलिट्री के अंदर है और नॉर्थ कोरिया वैसे भी ऐसे मुल्कों के साथ ताबन करता है, ऐसे मुल्कों के साथ रिलेशन अच्छे रखता है जहाँ डिक्टेटरशिप होती है। दोस्तों आपको ये बताता चलूँ कि नॉर्थ कोरिया जो है वो एक ऐसा कंट्री है जहाँ की डिक्टेटरशिप की वजह से पूरी दुनिया डरी हुई है, बिकॉज उनके पास डेडली वेपन्स है और वो किसी की नहीं सुनते, ऐसा कंट्री है। तो म्यांमार ने जब उनसे मदद मांगी कि काइंडली हमारी हेल्प करें, पहले चाइना से उन्होंने मदद मांगी थी कि चाइना काइंडली हमें बैलिस्टिक मिसाइल दे, तो चाइना रजामंद भी हो गया था। फिर पता नहीं क्या हुआ कि एग्रीमेंट टूट गया, कैसे हुआ, तो उन्होंने नॉर्थ कोरिया की हेल्प मांगी। नॉर्थ कोरिया ने उनके आगे हाथ बढ़ाया कि हम आपकी मदद करेंगे इस मिसाइल को बनाने के अंदर। तो उसके साथ ही म्यांमार की स्टेटमेंट आया थी कि वो इस मिसाइल का मिसयूज़ करेंगे। मैं मिसयूज़ का वर्ड कर रहा हूँ, वो तो ये कह रहे हैं कि भाई हम बांग्लादेश के खिलाफ इसको इस्तेमाल करेंगे और एक ऐसा डेडली वेपन है, अगर वो चल गया, अगर वो स्टार्ट हो गया तो मुझे लगता है कि बांग्लादेश का एयर डिफेंस सिस्टम, बांग्लादेश के एयर जेट फाइटर जो है इतने स्ट्रॉन्ग हैं कि वो अपना डिफेंस कर सकें। जैसे इज़राइल के पास एयर डोम डिफेंस सिस्टम है, उसी तरह इंडिया के पास S-400 है और रशिया के पास भी ऐसे मिज़ाइल है, ऐसे तगड़े तगड़े वेपन्स है जिसकी कॉपी करके नॉर्थ कोरिया ऐसे मिज़ाइल बना रहा है, चाइना ऐसे मिज़ाइल बना रहा है। तो मुझे लग रहा है कि यार जैसे 2002-2001 के अंदर आपने 2001 के अंदर आपने देखा होगा, 2000 में वैसे नेफ वार स्टार्ट हुई थी तो उसके अंदर शिकस्त खाई थी, उसमें लॉस काफ़ी ज़्यादा आया था म्यांमार की आर्मी को। इवन के म्यांमार की आर्मी जो थी वो काफ़ी ज़्यादा बड़ी थी एज़ कम्पेयर टू बांग्लादेश, बट उसके बावजूद दोस्तों ये था कि म्यांमार को शिकस्त हुई थी बिकॉज बांग्लादेश की आर्मी जो थी वो काफ़ी डिसिप्लिन थी, प्रोफेशनल थी, उनको पता था कि वो क्या कर रहे हैं। कोई नत्थे खैरे मतलब कोई गलियों से उठाए हुए आर्मी के बंदे नहीं थे, बल्कि उनकी प्रॉपर टीम थी, प्रॉपर ट्रेनिंग हो के वो आते हैं। उनके अगर आप पैरा कमांडोज़ की बात करें तो बांग्लादेश की जो पैरा कमांडो टीम है वो वन ऑफ द बेस्ट पैरा कमांडोज़ कंसीडर किए जाते हैं इन द वर्ल्ड, ठीक है। तो उस हवाले से भी अगर बात करूँ तो बांग्लादेश काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। तो फ्यूचर में अगर आप देखते हैं कि म्यांमार ऐसे काम करते हैं तो बांग्लादेश के पास इतनी कैपेबिलिटी है, इतनी आर्मी है, इतनी स्ट्रॉन्ग डिफेंस सिस्टम है कि वो मुकाबला कर सकें म्यांमार के साथ। तो आप लोगों ने कॉमेंट सेक्शन में गाइज ये बताना है कि क्या बांग्लादेश इस पर रद्देमल देना चाहिए, इसके रिप्लाई देना चाहिए म्यांमार को या नहीं, बिकॉज बांग्लादेश के पास इस टाइम दोस्तों इतनी कैपेबिलिटी है, इतना ज़बरदस्त डिफेंस सिस्टम है, इतने तगड़े वेपन्स है। तुर्की के साथ इनकी डील हो चुकी है कि वो रॉकेट प्रोजेक्टाइल रॉकेट लॉन्चर जो है वो देंगे, उसके साथ साथ उनको मिसाइल देंगे बांग्लादेश को, उसके साथ साथ डिस्ट्रॉयर्स देंगे, ड्रोन्स देंगे और इवन के बैलिस्टिक मिसाइल भी जो तुर्की ने हामी भरी है, एग्रीमेंट किया है कि हम आपको बैलिस्टिक मिसाइल भी देंगे जो कि पाकिस्तान के पास है, इंडिया के पास, मतलब बड़े बड़े कंट्रीज़ के पास इस टाइम ये बैलिस्टिक मिसाइल है। इंडिया के पास ब्रह्मोस के नाम से और पाकिस्तान के पास शाहीन के नाम से, तो ऐसे ही एक ज़बरदस्त मतलब बैलिस्टिक मिसाइल बांग्लादेश के पास भी आने वाला है, हु नोस। सो गाइस अब तक के लिए इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में दोबारा से मुलाकात होगी एक नई ज़बरदस्त इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक अपना रखिएगा बहुत ज़्यादा ख्याल, रमज़ान मुबारक हो आप सभी को, टेक केयर, खुदा हाफिज़।